Assalamu alaikum and welcome to Jan Sewing Solutions. Today we're going to do a sewn review of this Maria B outfit. It is from the wedding collection, and basically we have been tempted by these designers to buy outfits like this, and for the perfect models who've modeled these, we obviously get inspired to look like this. Now, sadly, we haven't got the shapes and the bodies to look like that. And also the amount of work and the pieces provided with these is absolutely ridiculous, because it's everything. I think with this particular suit, it was 15 pieces that one had to stitch together. So for people like us, the job is absolutely immense. The designers, they've just gone and, you know, done lots of pieces and put the one outfit together, put it on a perfect model, and then portrayed it to us. And then us, the silly suckers, we've gone and bought outfits like this and really not really looked at ourself in the mirror. Am I going to suit this? Well, I'm very, very hopeful that the young girls will suit these outfits and will do them justice, because we have put a lot of effort into them. Initially, they've been stitched by tailors in Pakistan. Unfortunately, they were not 200% my liking, so I have had to do some amendments. I'm going to show you the little bit of amendments and the mistakes that they made. Sadly, it's not always the case where you go and get these, especially if you're an odd size, it becomes very, very difficult. So if you saw the unstitched version suit of this, it became as patches. These patches had to be applied. These patches at the front had to be applied, and all the finishing had to be done. And I have to say that the dupatta looks absolutely, absolutely magnificent. A brilliant job done by the tailors on the dupatta. Absolutely no problem with that. I did encounter some problems with the dresses, and I'm going to show you. Probably because I'm quite a big fusspot myself. We have problems with when we give tailors the measurements and so on, and sometimes those measurements are not fully understood by the tailors. So basically, whenever I had these dresses made, they've made them too wide. It's generally the case, too wide on the hips. I have had to unpick the sides off, reshape it and give it a little bit of. Now this girl, when she wore this initially, it just looked like a sack, but already you can see that there's actually a figure in this now. But what I've had to do is I've had to take it apart on the sides. I've had to place darts in the back and take the jacks putty off and then reapply it back on with the shape. Now my understanding from my measurements, when I take body measurements, is that I would finish the garment and I would measure exactly to the measurements that I've taken off the person. Now, sadly, I don't know, tailors are not understanding this and are often making mistakes. I hope that any tailor who watches my videos will learn from this. So, चलो मैं उर्दू में भी बताती हूँ जो मैं इंग्लिश में बात कर रही थी, कि ये अक्सर सूट्स जो हैं ये बहुत सारे पीसेस में आते हैं, तो इनके पीसेस जो हैं हम लोगों के लिए काफ़ी ही मुश्किलात पेश आती हैं, क्योंकि इन पीसेस को सबको असेंबल करके हमने ऐसा ही तैयार करना है. नाउ अगर कोई स्लिम फिटिंग है तो उसके लिए तो काफ़ी आसान है, लेकिन जबकि साइज बड़ा हो तो उसमें काफ़ी सारे मसाइल आते हैं. ये सूट्स मैंने ऑफिशियली दर्जियों, बहुत माहिर दर्जियों से सिवाए थे, लेकिन लेकर आने के बाद जो है, जब मेरे कस्टमर्स ने ट्राई किए तो मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिला, तो इनको मुझे खोल कर दोबारा ठीक करना पड़ा. उसमें अगर देखें तो आपको वैसे ही कैमरे पर देखने में ही लगता है साइज बड़ा है, मैं मानती हूँ, लेकिन उसके बावजूद जो है इसमें कोई ना कोई शेप है. तो इसका मैं आपको मेजरमेंट्स कुछ बताती हूँ, कि इसके मेजरमेंट्स मैंने बॉडी मेजरमेंट्स लिए थे जाने से पहले, और फिर वही मेजरमेंट्स हमने दर्जियों को दिए, लेकिन दर्जियों ने फिटिंग इसकी सही तरीके से नहीं की. तो इसका जो मेजरमेंट्स था वो थी, लंबाई इसकी थी 37 इंचेस. सो मैं देख कर बताती हूँ कि मैंने मेजरमेंट्स कौन से दिए थे, फिर दर्जियों ने आगे क्या किया. तो लेंथ वाइज 37-36 उन्होंने रखा है. दैट्स फेयरली सेटिस्फैक्ट्री. अगर हाफ एन इंच इधर उधर हो जाए तो कोई बात नहीं. अच्छा, शोल्डर इसका 15.5 इंचेस था, तो ये तकरीबन 15.5 इंचेस है. दैट्स परफेक्टली एक्यूरेट. अभी इसकी मैंने तब्दीली की है. सो मैंने इसकी जो मेजरमेंट्स दी थी
जबकि ये मुकम्मल हुआ तो ये यही मेजरमेंट्स रहने चाहिए थे। सो इसकी जो बस्त थी वो 43 थी। सो अगर हम इधर इससे नापें तो 43, ये अभी मैंने छोड़ा है एग्जैक्टली 43 बिकॉज दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई वांटेड टू हैव द एंड फिटिंग ऑफ। जो इसका आखिरला था वो मुझे वो ही चाहिए था। आई डोंट नो व्हाई कि 2-2 इंच उसमें अजाफा करते हैं। अगर 2 इंच अजाफा करते हैं बॉडी मेजरमेंट्स, क्योंकि यह तो बॉडी के साथ फिट आना चाहिए। जो जो आखिरले मेजरमेंट्स जो आदमी देता है वो यही रहने चाहिए। तो आई डोंट नो, मुझे समझ नहीं आ रही कि दर्जियों को ये इस बात की समझ क्यों नहीं आ रही है। बेशक जो है ना कस्टमर को पूछें कि फिटिंग के मेजरमेंट्स ये होने चाहिए, तो मैं तो यही समझती, क्योंकि मैं तो हमेशा सिलाई करती हूँ, तो 39 इंच इसकी वेस्ट थी। सो अगर हम वेस्ट लाइन पर रखें तो इसको देखें तो ये 19.5 है। सो अभी मैंने इसको एग्जैक्टली 39 छोड़ा है, क्योंकि ये वो उसका अहिला मेजरमेंट्स था, वही मुझे चाहिए था। अच्छा, इसकी है हिप्स, हिप्स है 47। सो अगर हम चाख के लेवल पर इसको रखें और फिर इसको मेजरमेंट करें तो अभी ये है तकरीबन 47, और पहले इसका जो है ना तकरीबन 48 से भी ज्यादा था। तो इसका मुझे यहाँ से काफी उतारना पड़ा। सो जब हम बॉडी मेजरमेंट्स देते हैं तो उसका मतलब मैं तो यही समझती थी कि जो मेजरमेंट्स दिए हैं आखिरला जो सिलाई करके आप कस्टमर को दे रहे हैं तो उसी नाप के ठीक है। आधा इंच, इंच भी अगर आगे पीछे हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जब 2-2, 3-3 इंच यहाँ से मजीद आता है तो फिर जाहिर है वो तो एक साक की तरह लगेगा। अगर आप किसी को बताते हैं कि आम की सकम्फ्रेंस, सकम्फ्रेंस यह होती है, अक्सर हमारी कमीजें जो हैं बाजू इधर से लटके हुए होते हैं, तो अगर हम किसी को बता रहे हैं कि बाजू की सकम्फ्रेंस, इसका मैंने यह तब्दील नहीं किया, लेकिन इसकी बाइसेप है 13.5 इंचेस, तो हमें यह चाहिए तकरीबन इतनी चाहिए थी। ठीक है, इसको इतना जो है ना कम रखना था, वरना ये जो है यहाँ से लटकी हुई आएगी। वैसे भी अगर कोई साइज में बड़ा है फिर उसके कपड़े भी लटके हुए हैं, स्पेशली यहाँ से बाजू की अगर थोड़ी सी फिटिंग हो तो उसको थोड़ी शेप देगी। आजकल फैशन है आगे की तरफ बाजू जाता है वो खुला है, तो बेशक वो खूबसूरत लगेगा। अच्छा, ये थी कमीज। वैसे तो उन्होंने जो पीस वर्क इस पर किया है वो खूबसूरत है, यानी गले पर जो मेहनत थी वो बेशुमार उन्होंने अच्छी की है। जो यहाँ की पट्टियाँ वगैरह लगाई हैं, जो पीसेस लगाए हैं, उनमें कोई शक नहीं, लेकिन लेकिन अगर फिटिंग सही ना हो तो फिर आपकी बहुत बड़ी मसाइल है और आपका पूरा गारमेंट ही जो है ना वेस्टेड है। सफाई का मतलब ये नहीं कि फिटिंग ना हो, सफाई और फिटिंग दोनों साथ साथ हो तभी मजा आता है। सो बजाय इसके कि मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स जरूर आई। अच्छा, इसमें मैं एक और चीज़ बताना चाहती हूँ। इनके साथ हमने शरारे बनवाए हैं, ठीक है, शरारों में ना काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आई हैं। मुझे इस बात का बिल्कुल इल्म नहीं था कि पाकिस्तान के दर्जी लोग जो हैं वो शरारा की कैसी कटिंग करते हैं। हमेशा हमेशा हमने जब किसी भी ट्राउज़र या शरारा या गरारा की कटिंग की है तो उसका हमेशा फ्रंट क्रच जो है वो कम रखा है, पीछे का मजीद ज़्यादा रखा है। तो ये लड़कियों ने जब ये शरारे पहने तो उन पर ये बिल्कुल एक जो इनसाइड क्रच सीम थी वो बिल्कुल खींच कर जो है ना अजीब सी लगी और बिल्कुल मुझे पसंद नहीं आया। अच्छा, फिर मैंने क्या किया, इसका क्या कर सकते थे, कपड़ा तो मौजूद नहीं था, इसको यहाँ से मैंने खोल कर इसकी बक क्रच को काफ़ी लंबा किया, और लंबा करके इसमें एक यानी कलर मैचिंग भी नहीं था लेकिन इसके अंदर एक पीस डाला ताकि इसकी जो है ना कुछ पहनने में फिटिंग आ जाए। अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पेन का ट्राई किया है, इवन दो कि मेरा साइज नहीं है, लेकिन अब इसकी फुल नहीं थी। तो ये हमेशा जब क्रच करते हैं तो इसकी बैक की कटिंग काफी मजीद लंबी रखें। अगर समझ नहीं आ रही तो मैं शरारा की किसी दिन इन दिनों में तफसीर से वीडियो करके बताऊंगी, और प्लीज उसको इंस्ट्रक्शनल करके फॉलो करना ताकि ये मिस्टेक्स जो हैं आपसे ना हो, क्योंकि ये इतने महंगे सूटों के साथ अगर आप ऐसा करेंगे, अगर आप दर्जी लोग हैं अगर ऐसा करेंगे तो जाहिर है कस्टमर पर इसका बहुत सारा इफेक्ट पड़ेगा। हमेशा कोशिश होती है कि कस्टमर सेटिस्फाइड होकर जाए, और जब ऐसा होता है जैसा हम मैंने जिम्मेवारी ली थी, जिम्मेदारी ली थी इन लोगों की कपड़ों की, मेरे लिए काम बढ़ गया है। इन सब को खोल कर मुझे दोबारा ठीक करना पड़ा है। अच्छा, इनके साथ हमने ट्राउजर्स भी बनवाई हैं, एक्स्ट्रा कपड़ा डाई करवा कर, ताकि अगर
इस सूट के साथ एक्स्ट्रा लुक लेना चाहते हैं तो ट्राउजर सूट भी, जाहिर है शरारा तो कभी कभी पहना जाता है लेकिन सूट होगा तो ये पार्टी वेयर के भी तरह भी इस्तेमाल होगा। सो अल्हम्दुलिल्लाह ओवरऑल मेहनत करनी पड़ी लेकिन एंड रिजल्ट बहुत अच्छी रही है। ये हमने बनाए हैं 4 सूट, एक घर की 4 सिस्टर्स के लिए और उनकी 3 बेटियां हैं, उनका एक और डिजाइन मारिया भी के रेप्लिका में तैयार किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आई थिंक वीकेंड पर शादी है सो मैं वीडियो उस वक्त शेयर करूंगी जबकि ये पहन चुकी होंगी और साथ साथ तस्वीरें भी शेयर करूंगी उनकी कि कैसी लग रही थी। बड़ी बहन जो है उसकी सलवार कमीज बनवाई थी, बाकी के शरारे और साथ ही ट्राउजर्स। सो आई होप टू शेयर द पिक्चर्स विद यू एंड गिव यू अ ग्लिम्स ऑफ व्हाट दीज ब्यूटीफुल गर्ल्स एंड अप लुकिंग लाइक इवन दो द साइजेस आर अ लिटिल बिट अबव द एवरेज। यू नो व्हाट, put the men these so you know if you put the men and if you work it out right then there's no reason why we shouldn't get, you know, I'm so happy that the fact that I had the ability to actually do these alterations and to make these right, because the way they were I would have hidden my head because they would not have looked right. I know sometimes, you know what, people are not paying attention to what somebody else, but obviously if you are the main host of the wedding, then you know you will be looking at what the garments, what the family is wearing, and especially when you spend a fortune on you know outfits like these Maria B's and so on, you want to get the effect as well. So Alhamdulillah, I think we managed to get that. Well, I hope so because the proof of the pudding is in the eating. So when I see the girls wearing these at the weekend, I think that's when I will get complete satisfaction. Anyway, I've got to love you and leave you now and go and drop these off because we've only got like very limited time for the wedding and I have got to end up going to class.